आप देख रहे हैं लालू जी के परिवार को किस तरीके से परेशान किया जा रहा है। यूट्यूब में, टीवी में चला रहा है पूरा कि तेजस्वी यादव खाना खा रहे हैं। आप ये नहीं दिखाने का काम कर रहे हैं कि वो लड़का सवेरे से शाम किए हुए 2 रोटी खा के पूरा पात्र से खाया का। और तुम जो हवाई जहाज में चलता है उसका फोटो तो कहीं नहीं दिखाता। हम 2 रोटी खाए, इसको पेट में दर्द है। तो चोट्टा लोग को बताने की आवश्यकता है, बता दे रहे हैं।